Hello students, good morning to each and every one of you. Hope you all are enjoying your days in your house. I expect that everyone had a very good examination, and I haven't checked the copies and all, but hopefully you guys have done a very good job. So today we are back with our wonderful another video in English. As you know, in the exam the topics come from the book Moments, but today we are going to take the topic from the beehive. So class 9, this is your English class from the beehive book, and the name of the chapter is The Fun They Had. This is your chapter number 1, and we are going to start. Let's take out your book, and I want each and every one of you to figure out all the point your fingers on the book, so that there won't be any problem. I will give some hard words to you so that it can make you easy to understand, and it can you can get to know the new words, what are the new words in the book, and it can enhance your knowledge and your skills. So today we are going to study from our chapter Beehive, lesson number 1, The Fun They Had. So let's get started. Before you read, the first topic is here, before you read, this is all about what is in the chapter, what is in the lesson. So let's get started. What is in the lesson? We can look at that. The story we shall read is set in the future, when books and schools as we know them will perhaps not exist. How will children study then? The diagram below may give you some ideas. So this chapter is about the future students, how they are studying, how they can enhance their skills, how they are improving their knowledge. So everything is in this book. So let's get started. Basically, there's a first diagram is there. Schools of the future, how the schools of the future are there. The first we can see, a child is sitting in front of the computer, learning through computer. So how he is studying, वो किस तरह से पढ़ रहा है, फ्रॉम द कंप्यूटर, विद द हेल्प ऑफ द कंप्यूटर. सो ये हमें ज्यादा फ्यूचर में देखने की जरूरत नहीं है. नाउअडेज आजकल के टाइम पे हम ये देख रहे हैं कि जो भी हमारी क्लास चल रही है, ऑनलाइन क्लासेस चल रही है, जैसे आप लोग मेरा ये वीडियो देख रहे हो, ईदर इन द लैपटॉप, ईदर इन द मोबाइल फोन. सो दिस इज अ डिजिटल वर्ल्ड. सो नेक्स्ट इज वर्चुअल क्लासरूम. सो आई होप यू ऑल नो व्हाट इज वर्चुअल classrooms or what is virtual reality. So those who don't know, I will tell you what is virtual. So virtual is what virtual is. You can see, if you are sitting in a classroom, you can feel many students are around you. You know that your friends and everyone is around you. So in virtual or in virtuality, what happens? You can see the student or the children sitting beside you, on your left, on your right, on your back, but they aren't real. That means the student, those who are sitting in your beside, he will be at his home, but his virtual image is here with you. Or the teacher might come into your room. So there is a virtual, this is the virtual thing. Teacher can come in your room, not him personally, but his virtual image. तो इस तरह से होता है कि कोई भी इमेज इस तरह से आपके सामने आ जाएगी, और वो आपको इस तरह से, जैसे मैं आपको वीडियो के थ्रू पढ़ा रहा हूँ, तो आने वाले टाइम में क्या होगा कि वर्चुअलिटी हो जाएगी. टीचर का एक इमेज आपके सामने खड़ा है और टीचर आपको एक एक चीज समझा रहा है. आपके साथ में बच्चे बैठे हुए हैं, आपके फ्रेंड्स लोग वो क्लासरूम में ऐसे बैठे हुए हैं. तो दिस इज कॉल्ड वर्चुअल क्लास और द वर्चुअल क्लासरूम. वॉट इज नेक्स्ट? रोबोटिक टीचर्स. सो सिंस एवरीथिंग इज यहाँ पे डिजिटल हो रहा है, तो टीचर्स को भी यहाँ पे क्या कर दिया, रोबोटिक. कौन पढ़ा रहा है बच्चों को? रोबोट्स पढ़ा रहे हैं. मूविंग ई टेक्स्ट. एंड हाउ विल यू सेंड योर वर्क, हाउ विल यू सेंड योर टेस्ट और योर प्रोजेक्ट्स और योर असेसमेंट्स, असाइनमेंट्स, हाउ विल यू सेंड? यू विल सेंड थ्रू योर ई टेक्स्ट. ई टेक्स्ट मीन्स डिजिटल टेक्स्ट, दैट यू विल सेंड इट ऑल योर ईदर टू द रोबोट, ईदर टू द टीचर, ईदर टू द पर्सन हु इज इन चार्ज, हु इज स्टडिंग यू, हु मेक्स योर असेसमेंट्स. तो आप उन लोगों को ये चीज कैसे भेजोगे? मूविंग ईमेल के थ्रू. सो लेट्स गेट स्टार्टेड फ्रॉम अवर चैप्टर नंबर 1. The first point, Margie even wrote about it that night in her diary.
on the page headed 17th May 2157, she wrote, "Today Tommy found a real book." So here we can find or we can see ये जो लेसन लिखा गया है या फिर जो लेसन जो जिसके बारे में बता रहा है वो कौन से साल का है, 2157, that is 2157. So in her diary, मार्गी रोड कि टॉमी को आज एक रियल बुक मिली. इट वॉज अ वेरी ओल्ड बुक. मार्गीज ग्रैंडफादर वंस सेड दैट व्हेन ही वॉज अ लिटिल बॉय हिज ग्रैंडफादर टोल्ड हिम दैट देयर वॉज अ टाइम व्हेन ऑल स्टोरीज वर प्रिंटेड ऑन पेपर. तो 2157 के जो बच्चे हैं, जो 2157 के जो बच्चे हैं, दे डोंट नो व्हाट इज अ बुक, वॉट इज पेपर, क्योंकि उनके सामने कैसा चल रहा है, सारा डिजिटल कंप्यूटराइज चल रहा है, ऐसे ये डिजिटल चीजें चल रही हैं. सो दे डोंट नो अबाउट पेपर, वॉट इज पेपर, वॉट इज बुक, उनको नहीं बताया. तो वो बता रही है मार्गी कि उसके ग्रैंडफादर ने एक बार बताया था कि एक ऐसा टाइम होता था जब वो अपने सारे स्टोरीज या फिर सारे वर्क जो है किस पे करते थे, वो पेपर पे करते थे. दे टर्न द पेजेस विच वर येलो एंड क्रिंकली. And it was awfully funny to read words that stood still instead of moving the way they were supposed to on a screen, you know. So, वो pages देख के उन बच्चों को वो funny लग रहा था, क्योंकि ये हमारी book है. मान लो हमारी book में कैसी है pages, page पे क्या words जो है वो still है, कहीं पे भागे नहीं जा रहे. लेकिन वर्चुअल क्लासेस या डिजिटल क्लासेस में क्या होता है, आप अपना वीडियो देख रहे हो तो वीडियो आगे बढ़ता रहता है, और अगर कुछ आपके रिटन नोट्स आते हैं तो क्या होता है, नोट्स ऐसे मूव करते रहते हैं, इधर अपवर्ड्स और इधर डाउनवर्ड्स, तो इस तरह से मूव करते रहते हैं. तो वो बच्चों ने क्या देख के बड़े हुए हैं, वो बच्चे देख रहे हैं कि उन्होंने अपनी जिंदगी में कोई पेपर नहीं देखा, उन्होंने अपनी जिंदगी में कोई बुक नहीं देखी, और उन्होंने देखा कि उनके हाथ में एक बुक आई है और वो बुक के जो वर्ड्स हैं वो एक ही जगह पे ऐसे फिट हुए पड़े हैं. लेकिन वो ऐसा कंफ्यूज क्यों हुए और वो उस चीज को लेके हैरान क्यों है, बिकॉज वो ऐसी दुनिया में जी रहे हैं या फिर ऐसे एक वर्ल्ड में जी रहे हैं, ऐसे एक समय में जी रहे हैं जहां पे जो वर्ड्स हैं वो एक जगह रुकते नहीं बल्कि क्या होते, मूव होते रहते हैं. एंड देन दे टर्न बैक टू द पेज बिफोर इट हैड द सेम वर्ड्स ऑन इट एंड इट हैड व्हेन दे रीड इट फॉर द फर्स्ट टाइम. और उन्होंने क्या किया, वो दो तीन पेजों को पलट के देखा और उन्होंने क्या देखा कि जो पेजेस उन्होंने, जो वर्ड्स जहां पे उन्होंने पढ़े वही सेम वर्ड्स स्टिल देयर. रिटन जो डिजिटल में क्या होता है, वर्ड्स जो होते हैं दे मूव अलोंग एंड दे हैव टू स्टार्ट फ्रॉम द बिगिनिंग टू सी एनी वर्ड्स और टू सी एनी कंटेंट. सो लेकिन यहां पे क्या, दो तीन पेज पलटे वो वापस से आ गया. सो दैट इज द टाइम इन द फ्यूचर एंड दिस इज व्हाट वी आर टॉकिंग अबाउट प्रेजेंट. Number two, Gee, said Tommy, what a waste. When you are through with a book, you just throw it away. तो टॉमी क्या कहता है, छी, अगर आपने बुक पढ़ ली तो आप इसको फेंक सकते हो, या फिर हमने जो कुछ भी पढ़ लिया है उसको हम खराब कर सकते हैं. अब डिजिटल वर्ल्ड में सबसे डिजिटल जो चीज़ें हैं उसमें सबसे ज़्यादा क्या अपन को बेनिफिशियल नहीं है कि मेमोरी फुल हो जाती है हमारी. जैसे हम एग्जाम्पल लेते हैं, हमारा फ़ोन है, when we put around 500 or 600 videos in our phone, the memory is full. So what you do, you basically delete it, but you can keep 500, 700, 800, thousands of book in your home, even though you have read it, even though you have completed it. So that's a good point in this book, and that's a drawback of that digital book. So what Tommy is saying, agar aapne pad liya to aap usko fake kyun nahi dete hain. I guess our television screen must have had a million books on it and it is good for plenty more. I wouldn't throw it away. तो वो मार्गी क्या सोचती है कि हमारे टीवी में तो या फिर हमारा जो स्क्रीन है उसमें तो हजारों अरबों किताबें हैं और उसमें और भी ज्यादा बुक्स क्या हो सकती हैं, आ सकती हैं, तो मैं मेरा टीवी तो उठा के नहीं फेंक सकती. Same with mine, said Margie. She was 11 and hadn't seen as many telebooks as Tommy had. He was 13. So Tommy क्या है, उससे थोड़ा बड़ा है, 13 years का है. मार्गी जो है वो 11 साल की है. तो पहले ये Tommy बोलता है, not मार्गी, Tommy बोलता है कि मेरे टीवी में तो अभी भी बहुत सारे millions of books आ सकती हैं, उसके अंदर बहुत सारे space है, so मैं अपना टीवी नहीं फेंक सकता. Then मार्गी said, same as me, मेरे पास भी यही है. लेकिन मार्गी से ज़्यादा जो टेलीबुक्स है या फिर जो ई बुक्स है वो किसने देख रखा था,
टॉमी ने देख रखा था बिकॉज टॉमी उससे 2 साल बड़ा था. शी सेड वेयर डिड यू फाइंड इट. इन माई हाउस ही पॉइंटेड विदाउट लुकिंग बिकॉज ही वॉज बिजी रीडिंग. इन द एटिक. व्हाट्स इट अबाउट. स्कूल. तो मागी आस्किंग वेयर डिड यू फाइंड दिस बुक. देन टॉमी सेड इन द एटिक. एंड देन द मागी आस्क व्हाट इज इन द बुक. देन टॉमी आंसर्स इट्स अबाउट द स्कूल. मार्की वॉज स्कॉर्नफुल. स्कॉर्नफुल यू कैन सी द हार्ड वर्ड्स ओवर हियर. कंटेम्पशियस शोइंग यू थिंक समथिंग इज वर्थलेस. दैट इज देयर इज नो वर्थ एट ऑल. दैट इज वर्थलेस. शी वॉज थिंकिंग लाइक दैट. स्कूल व्हाट्स देयर टू राइट अबाउट स्कूल. ऐसा क्या है स्कूल के बारे में. आई हेट स्कूल. हू हेट स्कूल. मार्गी और टॉमी. मार्गी हेट्स स्कूल. मार्गी ऑलवेज हेटेड स्कूल बट Now she had hated it even more. She already hated school. She don't like to go to school. Or might be she don't sit in the virtual classroom. But she hated even it more. The mechanical teacher had been giving her test after test in geography. And she had been doing worse and worse until her mother had shaken her head sorrowfully and sent for the county inspector. So we get to know what is the reason behind it that Magi don't like the school because her mechanical teacher is giving her test. वो exam ले रही थी बार बार मार्गी का geography का. और मार्गी is not good in this. In her test and her results is getting worse and worse and worse. बार बार खराब result आ रहा था. And आखिरकार उसकी मम्मी ने उसको थक हार के काउंटी इंस्पेक्टर जो उस समय के जो बच्चों को पढ़ाने के लिए या फिर जो बोलते हैं आज के टाइम में अपन क्या बोलेंगे बोर्डिंग स्कूल, उस तरह से मार्गी की मम्मी ने उसको वो वाला एक रास्ता चुना मार्गी को भेजने के लिए. सो टुडे वी हैव कंप्लीटेड अवर 3 पॉइंट्स. वी विल स्टॉप अवर वीडियो. आई डोंट वॉन्ट टू मेक इट टू लेंथी ताकि आप लोगों को समझ में नहीं आए. आई विल ट्राई टू कंप्लीट इट बाय नेक्स्ट वीडियो और बाय अनदर वीडियो. सो आई जस्ट वॉन्ट यू टू गो थ्रू द लेसन सो दैट Whenever I come to the next video, you know what is in the chapter. So this is much more interesting. Okay, till then, bye-bye. Take care.